अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल इंग्लिश टू उर्दू विद आमना आदिल। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आइए आज हम लोग जानेंगे कि रेस्टोरेशन का क्या मतलब होता है। तो उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर दें। रेस्टोरेशन वर्ड के जो स्पेलिंग है RESTORATION। रेस्टोरेशन रेस्टोरेशन का मतलब होता है बहाली। इसकी जो एग्जांपल है वो ये है कि किसी साबका मुल्क, जगह या हालत को कुछ वापस करने की कार्रवाई। मज़ीद तफसील आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। और इसके अलावा अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर दें, मज़ीद वीडियो आपको मिलती रहें।